पतझड़ हो जाता है और नए पत्ते आते हैं पेड़ों पे, तो कितने अच्छे लगते हैं पेड़, हरे हरे पेड़। और गिलहरी की और चिड़ियों की आवाज़ सुनो, आई सुनाई। तो जो मौसम सुबह और शाम का होता है बड़ा सुहाना होता है, बड़ा अच्छा खुशगवार जो मौसम होता है वो सुबह और शाम का होता है। दोपहरी में भी, गर्मियों में तो बाहर निकलने को दिल ही नहीं करता। खैर इस टाइम तो फ़िलहाल गर्मी नहीं है इतनी, मीडियम सी गर्मी है, वो भी दोपहरी में पड़ती है और शाम को सुबह में तो मौसम दरमियाना सही है। लेकिन इस टाइम पेड़ों को जो है देखने में बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि नए कंची नए पत्ते आ रहे हैं, कितने हरे हरे पेड़ हैं देखा।